हेलो एवरीवन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल सिविल सर्विस एजुकेशन, जहां आपको यूपीएससी एंड अदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशन रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 8 मई 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोड भी दिया गया जो जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, सिंगल डे टोल क्रॉसेस 4,000 फॉर द फर्स्ट टाइम। India recorded more than 4,000 new COVID-19 related deaths for the first time on a single day, with 4,197 fresh fatalities on May 7th. The country also recorded 4,01,228 new cases. So India ने पहली बार 4,000 COVID-19 डेथ को क्रॉस किया और 4,197 फिगर्स रिकॉर्ड की गई और टोटल केसेस 4,01,228 देखी गई है। सो 4,000 डेथ शायद पहले भी हो रही थी, लेकिन इतनी ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं की गई। लेकिन फिलहाल इंडिया ने फर्स्ट टाइम 4,000 न्यू कोविड-19 डेथ डेटा में रिकॉर्ड की गई। महाराष्ट्र ने 54,022 इन्फेक्शंस नए रिकॉर्ड की गई। कर्नाटका में 48,781 न्यू इन्फेक्शंस देखी गई और केरला में 38,460 न्यू इन्फेक्शंस पाई गई। महाराष्ट्र ने 898 लोगों की मौत हुई, कर्नाटका में 592 लोगों की मौत हुई और यूपी में उत्तर प्रदेश में 372 लोगों की मौत हुई। ये जो फिगर्स है इसमें लद्दाख का डेटा इंक्लूड नहीं किया गया है और ये जो डेटा है ये सोर्स किया गया है covid19india.org से, जो कि एक इंडिपेंडेंट एग्रीगेटर है डेली फिगर्स का। तो अगर आप चाहें तो आप ये वेबसाइट में जाके खुद चेक कर सकते हैं। वी मीन बिजनेस, सुप्रीम कोर्ट टू सेंटर ऑन दिल्ली's quota. The Supreme Court on Friday underlined the obligation of the Union government to comply with the order to supply 700 metric tons of oxygen to Delhi every day, saying we mean business. So, Supreme Court ने सेंटर को कहा कि हम लोगों ने कहा था कि 700 metric ton of oxygen दिल्ली को पहुंच जाना चाहिए ऑन डेली बेसिस, मतलब हर दिन 700 metric tons of oxygen पहुंचना चाहिए। और ये एक बिजनेस था। हम लोग सिर्फ कहने के लिए नहीं कह रहे थे, हम लोगों ने कहा था कि आपको ये करना है, आपको कॉम्प्लाई करना पड़ेगा, लेकिन आप लोगों ने ये नहीं किया। अ बेंच ऑफ जस्टिस डी.वाई. चंद्रचूड़ एंड एम.आर. शाह warned the center of forcing the court into taking coercive action against it by re-engaging on its promises to court to supply 700 metric ton of oxygen to Delhi. So, सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने कहा कि आपको ये पहले भी कहा गया था कि 700 मेट्रिक टन ऑफ ऑक्सीजन दिल्ली को पहुंचा देना है, लेकिन आपने ये नहीं पहुंचाया। सो ये लास्ट वार्निंग दी जाती है, अगर आप ऐसा नहीं करते, अगर आप 700 मेट्रिक टन ऑफ ऑक्सीजन दिल्ली को नहीं पहुंचाते तो फिर आपके अगेंस्ट में कोर्सिव एक्शन लेना पड़ेगा कोर्ट की तरफ से। नेक्स्ट, 4-digit security code in कोविन पोर्टल from today. In order to minimize errors and inconvenience caused to citizens registering for the COVID-19 vaccination, the COVID system will introduce a new feature of 4-digit security code in its portal from May 8th. So, हेल्थ मिनिस्ट्री का ये कहना है कि जो कोविन ऐप है उसमें रजिस्ट्रेशन करते वक्त बहुत लोगों को एरर दिख रहा था, बहुत इनकन्वीनियंस फेस करना पड़ रहा था सिटीजन्स को। सो वो एरर्स को मिनिमाइज करने के लिए और इनकन्वीनियंस को दूर करने के लिए एक नया फीचर ऐड किया गया है कोविन सिस्टम में। जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको 4-digit सिक्योरिटी कोड दी जाएगी। तो ये 4-digit सिक्योरिटी कोड कहाँ पे यूज की जाएगी? ये 4-digit सिक्योरिटी कोड आप जब वैक्सीन लेने जाओगे तब आपको जो वैक्सीन देंगे, जो वैक्सीनेटर है, वो आपसे ये कोड मांगेगी। तो जब आप उनको वो कोड दे दोगे तब वो सिस्टम में इनपुट कर देंगे और जो एरर्स है वो सब एरर्स तब और नहीं देखा जाएगा। This new features will be applicable only for citizens who book online for vaccination slot. So जो ऑनलाइन बुक कर रहे हैं वैक्सीनेशन स्लॉट को, सिर्फ उनके लिए ही ये फीचर्स एप्लीकेबल है। ये जो 4-digit कोड है ये वैक्सीनेटर को भी पता नहीं होगा जब तक आप उनके पास नहीं जाओगे। Before administering the vaccine dose, the verifier or vaccinator will ask for the 4-digit code and enter it into कोविन सिस्टम। सो जब आप एडमिनिस्टर करने जाओगे वैक्सीन डोज के लिए तो आपको वैक्सीन देने से पहले जब आपका नाम इनपुट किया जाएगा सिस्टम के अंदर, आपको वेरीफाई किया जाएगा, तभी आपसे वो 4-digit कोड मांग लिया जाएगा, तब उसके बाद आपको वैक्सीन दी जाएगी। नेक्स्ट, यूके गवर्नमेंट लेबल्स वेरिएंट अ कंसर्न। पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड
has declared a coronavirus variant closely related to the Indian variant B1617 as a variant of concern. So, Public Health England, जो कि एक संस्था है, उन्होंने एक कोरोना वायरस वेरिएंट को वेरिएंट ऑफ कंसर्न कह दिया. मतलब ये कहा कि वो जो वेरिएंट है कोरोना वायरस का वो बहुत ही खतरनाक है. सो देखा गया है कि फर्स्ट जो कोरोना वायरस चाइना से स्टार्ट हुआ था, उस कोरोना वायरस का और भी कहीं वेरिएंट निकला था. मतलब कुछ कुछ देश में वो वायरस कोई और वायरस के साथ मिलके एक नया वायरस तैयार हो गया था. है वो कोरोना वायरस ही, लेकिन एक दूसरे टाइप का. सो ये जो दूसरे टाइप का वायरस है, ये सेकंड जो ऐसा टाइप का वायरस जो देखा गया था वो ब्रिटेन में देखा गया था. उसे कहा गया था ब्रिटेन वेरिएंट. और उसके बाद साउथ अफ्रीका वेरिएंट निकला था. उसके बाद अब देखा जा रहा है कि इंडियन वेरिएंट निकला है. तो इंडियन वेरिएंट का नाम, इंडियन टाइप ऑफ कोरोना वायरस का नाम दिया गया है B1617. सो ये जो वायरस है ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और ये इंडिया में दिख रहा है कितनी खतरनाक है. सो इस वेरिएंट को, जो कि बहुत ही क्लोजली रिलेटेड है इंडियन वेरिएंट से, ये वेरिएंट को वेरिएंट ऑफ कंसर्न माना गया है. मतलब ये वेरिएंट से हमें बच के रहना पड़ेगा. डॉक्टर अनुराग अग्रवाल, डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ जीनोमिक्स and integrative biology, told The Hindu that the advisory group in India, INSACOG, Indian SARS-CoV Genome Consortium, concerned with the genome details of Indian coronavirus variants, too had classified B1617 and all its sub-lineages as variant of concern. तो ये भी कहा गया था कि इंडिया में जो डॉक्टर्स हैं, जो INSACOG है, इंडियन SARS-CoV Genome Consortium, उन्होंने भी इंडियन वेरिएंट को B1617 को वेरिएंट ऑफ कैंसियन करार दिया है. मतलब वेरिएंट्स ऑफ कंसर्न, मतलब ये बहुत ही खतरनाक वेरिएंट है, इससे बच के रहना पड़ेगा. नेक्स्ट, सेंट्रल विस्टा. सुप्रीम कोर्ट टेल्स petitioner to move high court for early hearing. The Supreme Court on Friday highlighted the extremely urgent concern raised by two Delhi residents over the ferrying of laborers to the Central Vista development site and back amid a devastating public health crisis. So, अभी देश का माहौल बहुत ही खराब है. पब्लिक हेल्थ क्राइसिस बहुत ज़्यादा हो रहा है और ये महाराष्ट्र में, दिल्ली में, हर जगह देखा जा रहा है. सो इस समय जो सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट है उसको स्टार्ट करना, ये एक गलत डिसीजन था सेंटर की तरफ से. सो दिल्ली के कुछ रेसिडेंट्स हैं, उन्होंने कहा कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में जो लेबरर्स है वो इतने ज्यादा पब्लिक हेल्थ क्राइसिस के दौरान वो लोग काम कर रहे हैं और वो लोग हमारे एरिया से गुजर रहे हैं. और अभी कोरोना वायरस इतना फैला हुआ है कि सबको अपने अपने घर पे रहना चाहिए, लेकिन इनको काम करने को कहा जा रहा है और यहाँ पे हेल्थ सिस्टम बहुत ही खराब है. सो उन्होंने हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में ये पिटिशन दिया कि ये जो काम है इसे भी बंद किया जाए, फिलहाल बंद किया जाए. सो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पिटिशनर्स को कि आप लोग हाई कोर्ट में जाए, हाई कोर्ट में जाके ये दर्ज करें और वहां पे अर्ली हियरिंग होगा. सो उनको परमिटेड किया गया है कि आप लोग दिल्ली हाई कोर्ट में अप्रोच करें. नेक्स्ट, ऑलमोस्ट हाफ न्यू केसेस रूरल शॉर्ट ski. The pandemic's second wave has spread far beyond the worst hit cities, with almost half the new cases been reported from rural districts. The economic activity has taken a severe hit, SBI's economics researchers said in a report on Friday. So, ये जो पैंडेमिक है, सेकेंड वेव है, ये बहुत सिटीज को हिट किया है और सिटीज से ज्यादा ये रूरल डिस्ट्रिक्ट को भी हिट किया है. रूरल डिस्ट्रिक्ट को भी नहीं छोड़ा इसने. सो इसके वजह से जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज है इसको बहुत बड़ा झटका लगा है. और ये एसबीआई के इकोनॉमिक्स रिसर्चर्स ने कहा कि इकोनॉमी जो रिकवरी हो रही थी, अब वो इतना ज्यादा झटका लग चुका है कि अब वो फिर से नीचे गिरने लगी है. सो रेड फ्लैगिंग द स्लोइंग पेस ऑफ वैक्सीनेशन which has fallen to an average 17 lakh per day from 28 lakh in April. State Bank of India's research team observed that vaccination were the primary tool to reduce the severity of the infection. So, SBI की रिसर्च टीम का कहना है कि जो वैक्सीनेशन 28 लाख वैक्सीनेशन पर डे दी जा रही थी, अब वैक्सीनेशन 17 लाख पर डे दी जा रही है. मतलब एवरेज बहुत ज्यादा गिर चुका है और इतना जो स्लो पेस चल रहा है वैक्सीनेशन का, ये बहुत ज्यादा अफेक्ट कर रहा है इंडिया को. क्योंकि अगर वैक्सीनेशन ज्यादा से ज्यादा दी जाए तो जो सिवियरिटी है इन्फेक्शन का वो कम हो जाएगा. सो इंडिया में जितने भी लोग हो,
उन लोगों को बहुत जल्द से ज़्यादा वैक्सीन डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा. India must vaccinate its people on a mission mode, even if the means suspending economic activities for a while after the second one subsidy. So ये कहने का मतलब है कि अगर इकोनॉमी एक्टिविटी को कुछ दिनों तक सस्पेंड किया जाए तो करना चाहिए तो कर सकते हैं, लेकिन पहले सब लोगों को वैक्सीनेट करना पड़ेगा. वैक्सीनेट करके उसके बाद आप इकोनॉमी को फिर से हम लोग रिकवरी कर सकते हैं. एक बार ये ठीक हो जाए फिर इकोनॉमी को आप हमेशा रिकवरी कर सकते हो, लेकिन अगर अभी इसको नहीं रोका गया तो उस लोगों के साथ साथ इकोनॉमी भी डूब जाएगी. नेक्स्ट, pandemic won't impact India's rating for 2 years. India's sovereign rating will remain unchanged at the current level of BBB negative for the next 2 years despite the potential adverse impact of the surging pandemics on its economy. So S&P Global Ratings का कहना है जो इंडियन का sovereign rating है वो असर नहीं करेगा. उस कोविड-19 का जो सेकेंड वेव है वो इंडिया का sovereign rating को असर नहीं करेगा, वो अनचेंज्ड ही रहेगा, वो कुछ ज़्यादा चेंज नहीं होने वाला. The country would witness a slightly faster pace of growth in next 2 years, effectively supporting the rating. और ये कहा जा रहा है कि अगले 2 साल तक इंडिया का जो इकोनॉमी है वो और 2 गुना ज्यादा तेजी से ग्रो होगा, लेकिन फिलहाल वो नेगेटिव में है, फिलहाल वो गिर चुका है, लेकिन अगले 2 साल में वो रिकवरी कर लेगी. Talks intensify on bringing US back to Iran nuclear deal. World powers held a fourth round of high-level talks on Friday aimed at bringing the US back into the nuclear deal with Iran, with both sides signaling a willingness to work out the major stumbling blocks. So, वर्ल्ड के जितने भी बड़े बड़े पावर्स हैं, चाहे वो रशिया हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो, हर एक ने कहा कि वो लोग रेडी है ईरान और यूएसए का जो न्यूक्लियर डील है वो दोनों को जल्द से जल्द वो फिर से कामयाब हो जाए. सो ये फोर्थ राउंड ऑफ हाई लेवल टॉक था और सब यही एम कर रहे हैं कि दोनों को किस तरीके से आमने सामने लाया जाए और दोनों को जल्द से जल्द ये न्यूक्लियर डील कंप्लीट हो जाए. The talks began in Austria in April. In early April, Russian delegate Mikhail Ulyanov tweeted following Friday's meeting that the participant agreed on the need to intensify the process. So, उनका ये ट्वीट था रशियन डेलीगेट्स का कि 2 पार्टिसिपेंट जो है यूएसए एंड ईरान ये दोनों अग्री करते हैं और दोनों का जो प्रोसेस है प्रोसेस को इंटेंसिफाई करने के लिए वेट किया जा रहा है. सो शायद न्यूक्लियर डील बहुत जल्दी होने वाली है दोनों के बीच. नेक्स्ट, Myanmar's Karen insurgent burned another government outpost. Guerrilla soldiers from Myanmar's Karen ethnic minority burned down a government military outpost on Friday after capturing it without a fight when its garrison fled, a senior Karen officer said. So, म्यांमार के एक जो गुरिल्ला फोर्स है, गुरिल्ला सोल्जर्स है, जो कि एक कैरन एथनिक माइनॉरिटी ग्रुप है, वो लोग मिलिट्री के अगेंस्ट में होते हैं हमेशा. और इस बार जो गवर्नमेंट जो कर रही है म्यांमार के जो मिलिट्री गवर्नमेंट जितने सारे लोगों की जान ली है और अपना हुकूमत चलाने की बात कर रही है, जो म्यांमार के जो कैरन माइनॉरिटी ग्रुप है, जो गुरिल्ला सोल्जर्स है, उन्होंने मिलिट्री का एक आउटपोस्ट को दूसरे आउटपोस्ट को जला दिया. कुछ दिनों पहले उन्होंने मिलिट्री के हेलीकॉप्टर को उन्होंने आसमान से गिरा दिया था, अब उन्होंने ये आउटपोस्ट को भी उड़ा दिया. The position is approximately 15 kilometers 9 miles from larger camp that the Karen National Liberation Army stormed and burned 10 days earlier. तो 10 दिन पहले इन्होंने एक बहुत बड़ा कैंप को जो 15 किलोमीटर है ये आउटपोस्ट है, वो कैंप को इन लोगों ने जला दिया था. The Karen National Liberation Army is the armed wing of the Karen National Union, the main political organization representing the Karen minority whose homeland is eastern Myanmar. So ये लोग कौन है? ये जो कैरन नेशनल लिबरेशन आर्मी है, ये कैरन नेशनल यूनियन के एक आर्मी विंग है, एक आर्म्ड विंग है, मतलब ये लोग हथियार यूज करते हैं, ये लोग एक मिलिट्री की तरह है कैरन नेशनल यूनियन का. और कैरन नेशनल यूनियन एक मेन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है जो कैरन माइनॉरिटी को रिप्रेजेंट करता है और इनका जो होमलैंड है वो है म्यांमार के ईस्टर्न साइड पे. एंड नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज, और 8 मई का 4 इंपॉर्टेंट डेज है. So they are World Migratory Bird Day, Time of Remembrance and Reconciliation for those who lost their lives during the Second World War,
वर्ल्ड रेड क्रॉस एंड रेड क्रिसेंट डे एंड वर्ल्ड थैलासेमिया डे। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेस कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है, worrying is equals to waste of time. Good and bad things will happen in life. You just have to keep living and not stress over what you can't control. So, ऐसे बहुत सी चीज होती है जो जिसपे हम लोग अपना टाइम वेस्ट करते रहते हैं, जिसको लेके हम लोग बहुत ज्यादा स्ट्रेस करते हैं, ये जानते हुए कि हम लोग वो चीज के ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकते, वो चीज के ऊपर काबू नहीं ला सकते, फिर भी हम वो चीज को लेके हमेशा स्ट्रेस करते रहते हैं, परेशान होते रहते हैं कि ये कैसे हो गया, ये क्यों हो गया। जो होना है वो तो होगा ही, चाहे वो अच्छा हो या खराब हो। गुड एंड बैड थिंग्स लाइफ में होते रहते हैं। अच्छे चीज को हम लोग अपने अंदर ले लेते हैं, खुश हो जाते हैं, और बुरे चीज को अपने अंदर लेके सैड हो जाते हैं, अफसोस करते हैं। लेकिन जितनी भी चीजें होती हो लाइफ में, कभी भी वो सबको लेकर स्ट्रेस नहीं करना चाहिए, कभी भी उसको लेकर परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत सी चीजें हैं जो हमारे हाथों में नहीं होती, हम कुछ नहीं कर सकते, चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते। सो अगर वो सब चीजों के लिए अब हम परेशान होते रहेंगे, वरी करते रहेंगे, तो वो क्या होगा, वो कुछ नहीं होगा, वो एक वेस्ट ऑफ टाइम होगा। हम वो टाइम को यूज कर सकते हैं, जो गलती हुआ है वो गलती को सुधारने के लिए हम वो टाइम को यूज कर सकते हैं। लेकिन हम लोग ये सोचने में लगते हैं कि ये कैसा क्यों हुआ, मुझे ये करना चाहिए था, मुझे वो करना चाहिए था। इससे कुछ नहीं होने वाला, इससे सिर्फ टाइम वेस्ट होगा। सो टाइम को वेस्ट नहीं करना, वो टाइम को काम पे लगाओ, जो गलती हुआ है वो गलती को सुधारने की कोशिश करेंगे। सो वरिंग करना टाइम वेस्ट होता है, वरी मत करो, अच्छे बुरी चीज तो होती रहती है, तो जो गलती हुई है उसको सुधारेंगे, सुधारने के बाद फिर से काम पे लग के सक्सेस को अचीव करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।